once again demonstrated where their clear, unequivocal preferences lie. And those who pretend to try and capture the hearts and minds of youth have once again suffered a significant and crushing defeat. In particular, a man who has been spreading misinformation not only about his prime ministerial ambitions but about his own home state. And therefore, this story is particularly interesting as it comes from his home state, because he has faced ignominious defeat in his own home state. Friends, I am talking of Gujarat, of Mr. Modi, and of the recently held elections. And I want to tell you that very significantly, firstly, regarding Gujarat University, which has over 3.5 lakh voters, extending over 8 districts of Gujarat, that's the jurisdiction of this university, with over 300 campuses under its jurisdiction. Additionally, student welfare body of the same university, Congress-led NSUI has succeeded in 9 out of 14. Now, these are elections. The Senate is held annually. The student welfare body's elections are held once in every 3 years. And please remember that this is after full state support, state sponsorship. Every effort was made by the Gujarat government in power in that state, Mr. Modi's government, to try and ensure victory for these very significant elections. And this is not a flash in the pan. There is a continuity. There is a trend in this which is significant, because a few months ago, about 3 months ago, for Vadodara University, another large educational body in that state, again, the same kind of victory was found, experienced for the two principal posts of General Secretary and Vice President. Both the posts were earlier held by the ABBP, and they have now been wrested more than 3 months ago by the Congress NSUI. Friends, this is also significant in as much as this is the much touted Gujarat model. This is the much touted scenario where the entire might of the state was put even for this election. And you'll be interested to know that in the middle of the elections, on the polling on 24th and the counting on 25th, the whole process was sought to be stopped on flimsy excuses. And it is only when our friends here on the NSUI and their colleagues pressed for this thing to go on that finally, reluctantly, the results were allowed to be declared on 2nd of March. Mr. Girish Chaudhary is with me here. Girish Shodankar is here with me. Mr. Rohit Chaudhary is here with me, the NSUI president and the general secretary in charge. And all their colleagues have worked tirelessly for this victory, which is very significant. So a person who has not been able to keep his own house in order on the eve of elections is going around the country claiming a wave. Self-congratulatory, self-created, self-back-thumping wave. वो विनाश की बात करते हैं और आप जानते हैं कि जब कुछ लोगों की बुद्धि विपरीत हो जाती है तभी विनाश काले आता है तो ये बुद्धि विपरीत होने की प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत विनाश की बात करते हैं अखिल भारतीय स्तर में एक उमड़ की बात करते हैं वेव की बात करते हैं और उसकी सच्चाई आपके सामने प्रत्यक्ष प्रमाण है और मैं कहना चाहूंगा ऐसे व्यक्तियों से जो ज्यादा बोलने में विश्वास करते हैं ज्यादा मीडिया के हल्ले में एक कुछ कृत्रिम चीजें बनाने का विश्वास करते हैं कि हमारी जैसी एक स्थिर 125 साल पुरानी पार्टी और इस देश के जो लोग हैं जिनको इस पार्टी में आस्था और विश्वास है
वो इन बातों से बरगलाए नहीं जा सकते, और उनकी आवाज़ें सुन के वो शेर याद आता है कि बरसात में तालाब तो हो जाते हैं कम ज़र्फ, बरसात में तालाब तो हो जाते हैं कम ज़र्फ, बाकी कभी बाहर कभी आपे से समंदर नहीं आता, बाहर कभी आपे से समंदर नहीं आता या होता। तो मैं समझता हूँ कि ये लोग जिनको जो परास्त हुए हैं गुजरात में, अभी इतने महत्वपूर्ण चुनाव में गुजरात यूनिवर्सिटी जिसका अधिकार क्षेत्र 8 डिस्ट्रिक्ट्स में 3.5 लाख व्यक्तियों के वोटिंग कैपेसिटी में 300 कैंपसेस जिसके अंतर्गत आते हैं, वहाँ पर 8 में से 6 पोस्ट NSUI जीती है, 2 पहले निर्विवाद चुनावित हो चुके थे। ये वही एक प्रक्रिया है जो वडोदरा में भी दोहराई गई थी 3 महीने पहले, जहाँ की दोनों पद उपराष्ट्रपति का और जनरल सेक्रेटरी का ABBP से कांग्रेस NSUI जीत गई थी। और यद्यपि यहाँ पर चुनाव की गिनती के दौरान एक प्रक्रिया को अवरुद्ध करने का प्रयत्न किया गया, प्रदेश सरकार का पूरा समर्थन रहा, उनके द्वारा स्पॉन्सर्ड थे सभी रिसोर्सेज भी, उसके बावजूद ये परिणाम 2 तारीख को घोषित हुआ और इस ये आपके सामने है। अगर कोई संक्षेप में प्रश्न हो, हमारे NSUI के 2 मित्र यहाँ पर हैं, गिरीश जी और रोहित जी, तो आप पूछें, उसके बाद एक संक्षेप में सो मोटू लेंगे हमारे अल्पसंख्यक विभाग के अध्यक्ष। तो इस विषय में सर, बाकी हमारी चलती रहेगी बाद में बात, उसके बाद में करेंगे। गुजरात का सो मोटू ठीक है, आपको और कुछ पूछना है? ऐसा है, हर चुनाव अपने आप में महत्वपूर्ण होता है। आपको शायद याद हो कि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस और BJP के बीच में 2 सीट का फर्क है, आप शायद इस मुगालते में न रहें। जहाँ तक असेंबली का सवाल है, हम प्रयत्नशील हैं और उसका परिणाम भी आप देखेंगे, लेकिन वो अपनी जगह में है, उसका परिणाम इससे आप कंपेयर वैलिडेट या इनवैलिडेट नहीं कर सकते, ये अपनी जगह पे। इट्स अ यूनिवर्सिटी इलेक्शन विच ए पोलिटिकल पार्टी स्टूडेंट बॉडी द NSUI फाइट्स, द NSUI हैज फॉट इट विद टूथ एंड नेल अपोजिशन बाय द ABBP विच इज इक्वली ए पोलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अ पोलिटिकल पार्टी, and it has fought it with full state sponsorship and state support. Why should we not project to the country at large that a person who is unable to win with all his might in the very central Gujarat University elections 2 months before the election is creating this artificiality and hypocrisy about a wave around the country? Thank you. Are you willing to give the credit to Ahmed Patel, or are you willing to give the credit to Rahul Gandhi? आपके प्रश्न के उत्तर देने की जरूरत नहीं है, श्री राहुल गांधी हमारे उपाध्यक्ष हैं और ये NSUI उनकी बनाई हुई उनकी प्रोत्साहित एक समिति है, उसने बहुत अच्छा किया है। आई आंसर द क्वेश्चन, आई डोंट यू आस्क अ सीरियस क्वेश्चन, आई गो टू द नेक्स्ट वन, ठीक है? थैंक यू। अब आप संक्षेप में आ भाई, उसके बाद अपन चलेंगे ना, इसको ये खत्म होने दीजिए, खत्म होने। थैंक यू। देवबंद से काफ़ी लोग जुड़े हैं, आप ये इनका कौन सा माइक कौन सा दें, ये बोले ये ले लीजिए, आप ये इसमें बोलते सिद्दीकी साहब, ये साद सिद्दीकी, हाँ आप ही बताएं बेटा, आप बताइए, आप बताइए, आप आ जाइए आगे, हाँ बताइए। उत्तर प्रदेश के देवबंद से रिश्ता रखने वाले, वहाँ के रहने वाले और कभी समाजवादी पार्टी में रहे साद सिद्दीकी, अपनी पूरी टीम के साथ जिसमें हमारे मौलाना सलीम अशरफ कासमी हैं जो वहाँ की जामा मस्जिद के दारुल उलूम के मुफ्ती साहब हैं, उसके साथ साथ दारुल उलूम के मुफ्ती आरिफ साहब हैं और जामा मस्जिद के इमाम भी हैं देवबंद की, उसके साथ करण त्यागी जी जो हैं जो BSP से हैं, विनोद त्यागी जो आर्क बिशप हैं,
ये तमाम अकलियत के लोग जो हैं उत्तर प्रदेश से, और काफ़ी लोग अभी बाहर आए हुए हैं, आज उनका हम लोगों ने यहाँ ज्वाइनिंग किया, स्वागत किया। एक बहुत अच्छी टीम हम लोगों के साथ उत्तर प्रदेश में जुड़ी है, और ख़ास करके जब देवबंद से जुड़ी है तो इसने मुझे लगता है निश्चित तौर पर कि कांग्रेस पार्टी की ताकत वहाँ बढ़ रही है, जो थी उसमें इजाफा हुआ। इससे पहले भी एक जब दौरा हुआ तो लखनऊ में और दूसरे 5 जिलों में जहां पार्टी के अल्पसंख्यक नेतृत्व ने दौरा किया, वहां बाराबंकी से लेकर जौनपुर तक जो जिले आए, उन तमाम जगह पर लोगों ने पार्टी को ज्वाइन किया है। मैं इनका स्वागत करता हूं। थैंक यू। एज दे डिपार्ट, एनी पर्टिकुलर क्वेश्चन ऑन दिस इशू, देन वी विल रिज्यूम आवर क्वेश्चनिंग। कोई इस पे स्पष्ट हो, आप उत्तर प्रदेश के किन इलाकों पे ज्यादा कंसंट्रेट करेंगे और कहां पर आपका जो है मतदाता ज्यादा जुड़ रहा है? देखिए, पूरे उत्तर प्रदेश को के दौरे हम लोग करेंगे, एक भी इलाका हम छोड़ने वाले नहीं हैं। जहां कहीं भी अल्पसंख्यक हैं, जिसमें सिख हैं, ईसाई हैं, बुद्धिस्ट हैं, पारसी हैं और जैन हैं, और मुसलमान तो है ही, उन तमाम इलाकों में जा करके हम मोबिलाइजेशन करने वाले हैं। उसकी शुरुआत हो चुकी है, पूर्वांचल में काफ़ी अच्छा समर्थन हमें मिला है, और पश्चिमी उत्तर प्रदेश का दौरा अभी हम बहुत ही शॉर्ट में तय करने वाले हैं, और पूरा उत्तर प्रदेश हम लोग जा करके वहाँ हमारा सपोर्ट मस्टर करेंगे और पार्टी को मजबूत बनाने का काम होगा। सर, ये यूपी के जो मुजफ्फरनगर के सांप्रदायिक दंगे हैं, इस पर शाह साहब को क्या कहना है जो इस काम छोड़ के आए? आप थोड़ा सा, ये बहुत दबाव आया उधर। आप इधर आए एक बार, नहीं आप एक्सचेंज कर लें 2 मिनट की, आप उधर बैठ जाइए, इनको आ जाइए, आप आइए। मुजफ्फरनगर के अंदर जो हालात पैदा हुए, बल्कि मैं तो कहूंगा जो यूपी के अंदर जो 100 दंगे और मेजर कहीं मुजफ्फरनगर के अंदर जो हालात पैदा हुए, शामली के अंदर जो खून खराबा हुआ, जहां से जंग आज़ादी की शुरुआत 1857 में हुई थी, वो बयान करने लायक नहीं है। मैंने उन कैंपों में खुद काम किया, मैं संपर्क में था उत्तर प्रदेश सरकार से, लेकिन जवाब में ये आता था कि वो 4 महीने से कब्रिस्तान के अंदर डेरा डाले पड़े हैं, अगर हमने उनको वहाँ पर और छोड़ दिया तो लोग उस पर पॉलिटिक्स करेंगे, तो कुछ भी करो उनको वहाँ से भगाओ। जो लोग ये कहते हैं कि वो लोग वहाँ पर फ़कीर पहुँचे हुए थे, ये हम इस बात के खुद गवाह हैं कि जब जब हम सामान लेके गए, बहुत से कैंपों के अंदर लोगों ने सामान लेने से मना कर दिया, और उन्होंने कहा कि हमें सिर्फ इंसाफ चाहिए, हम 60 सालों से यहाँ पर एक साथ रहते आ रहे हैं, हमारी बेटी गायब है, 48 केस रेप के रजिस्टर्ड हैं जिनके ऊपर गुनहगार खुले घूम रहे हैं, हम चाहते हैं कि कम से कम उनको अंदर करवाइए, इन कंबल से, इन लिहाफ से, इन गेहूं से हमारा कुछ होने वाला नहीं है। इस घटना को पिछले 8 महीने से, इस 6 महीने से हम उनको समझा रहे थे, लेकिन जिस वक्त पार्लियामेंट के अंदर दंगा विरोधी बिल पास कराने के लिए टेबल किया गया, कांग्रेस ने रखा, और जब समाजवादी पार्टी ने ही उसका विरोध किया, तो ये बात साफ जाहिर हो गई कि बीजेपी और समाजवादी पार्टी एक सिक्के के 2 पहलू हैं। जो इस गेम को पूरी तरह सुनिश्चित तरीके से प्लान करके खेल रहे हैं, और वहाँ हमने फैसला किया कि अब वक्त आ गया है
कि माइनॉरिटी को और सारी सेकुलर फोर्सेस को उन्हीं रूट्स पे पकड़ जाना होगा जहां से पहले मुल्क आज़ाद हुआ था। देवबंद के आलिम मुफ्ती इकराम जो लोग फतवा पास करते हैं वो यहां आज खुद आए हैं और सिर्फ सपोर्ट में नहीं आए हमारी, वो इस बात को सुनिश्चित करके आए हैं कि हम पूरे हिंदुस्तान में जहां जहां मुसलमान ख़ास तौर पर मौजूद है हम वहां जाकर ये इंश्योर करेंगे कि ये कम्युनल फोर्सेस इस मुल्क को अब दोबारा बर्बाद ना कर दें। थैंक यू, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू, वेलकम। थैंक यू सर, आई हैव बीन अ बिग फैन ऑफ योर। अच्छा बोले आप, बहुत अच्छा बोले। किसी दिन मिलना है आप, मैं भी माइनॉरिटी में आने वाला हूँ आपके। वेरी हैप्पी, वेरी हैप्पी। हमारे इमाम साहब हैं जो सॉरी मस्जिद के। अच्छा अच्छा, थैंक यू जी। मित्रों अपना सिलसिला शुरू करें आप। यूपी का चेयरमैन हूं मैं जी, बताइए। मैं नहीं समझता कि आपके प्रश्न का कोई खास संदर्भ है या उद्देश्य भी हो सकता है, क्योंकि ये निजी निर्णय होते हैं। अगर कोई ढांचा बना है कानूनी तो विभिन्न लोगों से पूछा जाता है, कई कारणों से लोग हाँ या ना कह सकते हैं। इस पर सरकार के ऊपर टिप्पणी कैसे कर सकते हैं आप? आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि उनको इस पर रुचि नहीं है। क्या ये ढांचा संसद ने पास किया था या सरकार ने पास किया था? क्या ढांचा में लिखा है कि नहीं कि सर्च कमेटी और सिलेक्शन कमेटी अपॉइंट नहीं करती है? अप्रोच तो अप्रोच करने में कोई भी अप्रोच करे, अगर सरकारी बॉडी थोड़ी है ये, आप स्टैट्यूटरी बॉडी को सरकारी बॉडी कैसे बता रहे हैं? अगर एक स्टैट्यूटरी ढांचा है जिसमें 5 रिक्त स्थान हैं और उन रिक्त स्थानों के लिए कोई व्यक्ति बिना पूछे किसी को नियुक्त नहीं कर सकता, आज मेरा नाम बिना मेरे सहमति के नियुक्त नहीं किया जा सकता, तो पूछा गया उन्होंने मना कर दिया है। इस पर सरकार के ऊपर, सरकार क्या इस आधार पर खाली रखे इन रिक्त स्थानों को? तो इसका तो कोई, मैं समझता हूँ, संदर्भ भी नहीं है जी। आर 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 आई एम कमिंग, आई विल कम टू, वेट अ मिनट, आई विल कम टू एवरीबॉडी प्लीज। देयर इज नो, आई डू नॉट फाइंड एनी हेड और टेल ऑफ द क्वेश्चन। दिस इज ए स्टैट्यूटरी बॉडी, अ बॉडी विच इज क्रिएटेड बाय स्टैट्यूट पास्ड बाय पार्लियामेंट, नॉट बाय एनी एग्जीक्यूटिव बॉडी। ए स्टैट्यूट हैज ए स्ट्रक्चर which includes a selection committee and a search committee. Each position on this has to be filled. Before filling, it is routine procedure to ask several persons about their consent. Giving or not giving consent has no connection or no comment on the government in any manner, for the simple reason that if they were to say yes, they would be members not of any government body but of a statutory body. If they say no, that is their own wish. There can be several reasons for it. So therefore, to connect it with politics or to connect it with the executive government is neither here nor there. But sir, isn't this a setback to the government, given that a series of jurists have been saying no? There's no question of... And many have publicly said we do not agree with the manner in which the government is going about this. Well, I think if that is your objection, that objection had to be raised by each of these persons when Parliament was passing the law. There is no discussion with the government. Please understand, the post has X positions vacant. The other body has Y positions vacant. They have to be appointed. The statute gives no discretion about appointment in this or that manner. People have to be asked. And you are now talking of people who have been asked saying no. You are not saying that the people who have been asked are inapposite people. So if the people are not inapposite, where is the question of the government being embarrassed? पार्टी के जस्टिफाई करने का सवाल कहां से उठता है? ये हमारी कांग्रेस के नेतृत्व वाली यूपीए सरकार ने, कैबिनेट मंत्रिमंडल ने निर्णय लिया है, हम इसका पूरा समर्थन करते हैं, हमारी सरकार ने निर्णय लिया है, इसमें विरोध या जस्टिफिकेशन का सवाल कहां से उठता है? और मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि ऐसे कई तबके हैं जिनके विषय में
पिछड़ेपन में आरक्षण की बात पहले से चल रही है, हमने निर्णय लिया है, साफ गोही से सामने से लिया है, और इसका जो भी प्लस या माइनस है उसके बारे में हम जिम्मेवार हैं। आ जाओ, लेट अस फिनिश, प्लीज लेट अस फिनिश नाउ, सबका जुड़ावा नहीं होगा ना। देखिए, पहले तो एक छोटी सी फैक्चुअल करेक्शन, कोई ऐसा टाइम समय सीमा नहीं है, उन्होंने एक ऑफिशियल औपचारिक वक्तव्य में कहा है कि कोई समय सीमा नहीं है। नंबर दो, आप आश्वस्त रहें, गठबंधन की ऐसी बातें कैमरा के सामने नहीं होती हैं। जो माकूल होगा, सबसे प्रभावशाली होगा कांग्रेस के लिए और आरजेडी के लिए, उस उद्देश्य की तरफ हम दोनों प्रयत्नशील हैं। हाँ, थोड़ा समय ज़रूर लग सकता है, मैं इस पर टिप्पणी नहीं करना चाहता, न आप लोगों को अधिकार क्षेत्र है कि जब एक वर्क इन प्रोग्रेस चल रहा है, एक बातचीत और वार्तालाप का नाजुक स्थिति चल रही है, उस पर कोई टिप्पणी की जाए। जहाँ तक आपका पासवान जी के विषय में सवाल है, तो मैं सिर्फ दो टिप्पणियाँ करना चाहूँगा। एक तो ये कि जो लोग इतना विरोध करते थे किसी का, इतने समय से एक पूरा अपना स्थान रखते थे एक सिद्धांत पे, उन्होंने जो आज किया है, तो वो बात याद आती है कि अजब ज़माने के दस्तूर निभाते हैं लोग, दिल तो मिलते नहीं, हाथ मिलाते हैं लोग। दूसरी बात, उसका आपने आज प्रत्यक्ष प्रमाण देखा है, आपके सामने आप ही के चैनल से दिखाया है कि बीजेपी के कई वरिष्ठ नेता इस बात में बहुत महत्वपूर्ण सभा में आए नहीं, और उनमें जो आपके चैनल्स ने नाम चलाए हैं, वो उसमें हैं सीपी ठाकुर जी, चौबे जी, सीएम राय जी इत्यादि, गिरिराज सिंह जी वगैरह वगैरह। तो मैं सिर्फ एक टिप्पणी करना चाहता हूं कि क्या मोदी जी और बीजेपी एनडीए बनाने के चक्कर में, बीजेपी तोड़ जाने के चक्कर में तो नहीं है, एनडीए को बनाना और बीजेपी को तोड़ना। शरद यादव ने बयान दिया है कि कांग्रेस के साथ तालमेल की संभावना है हमारी तरफ से कोई नहीं, क्योंकि जिस तरह की खबरें आ रही थी कि नीतीश कुमार के साथ कांग्रेस बातचीत कर रही है, जा सकती। देखिए, मुझे किसी ऐसी चीज़ पे टिप्पणी नहीं करनी है जिस पे जब तक कोई सबूत, नतीजा, कोई ठोस चीज़ नहीं हो। आप थोड़ा सब्र करें, ये सब चीज़ें अटकल की बात नहीं है, कुछ समय बाद आपके सामने विस्तृत रूप से सही पिक्चर आ जाएगी। कौन को बहुत ऐसे वेट करना है। अभी आपने लोकपाल सेट कमेटी की बात की थी, और उसमें जो तर्क दिया, क्या स्नूपिंग गेट में जो अभी तक आप जज नहीं ढूंढ पाए हैं, उसमें भी वही तर्क रहेगा? उस पे तर्क की कोई बात ही नहीं है, एक आयोग बनाया गया है। वैसे मैं आपको बता दूं कि एक आयोग संसद के अंतर्गत कानून के अंदर है, दूसरा कार्यपालिका ने किया है, ये दो भिन्न आयोग हैं। एक अलग से संसद द्वारा पारित कानून है, कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट, जिसके अंतर्गत कार्यपालिका को ये अधिकार क्षेत्र दिया जाता है, उसके अंतर्गत ये एक आयोग की मांग की गई है और वो आयोग का प्रस्ताव रखा गया है। आज नहीं तो कल कोई ना कोई नियुक्त होगा। इसमें आपको, मैं समझता नहीं कि इसमें राजनीति कहाँ से आ जाती है या कार्यपालिका और सरकार के ऊपर टिप्पणी कहाँ से आ जाती है। मेरा सिर्फ इतना ही लिमिटेड टिप्पणी थी इनको। वीवीआईपी हेलीकॉप्टर घोटाले के बाद आज 1,000 करोड़ रुपए का घोटाला सामने आया, जिसमें खुद देश के फाइटर विमानों को सप्लाई करने वाली रॉयल फ्लाइट कंपनी ने स्वीकार किया कि उसने भारत में एक कमर्शियल एडवाइजर नियुक्त किया था। इस तरह की दो बड़ी स्कैम की घटनाएं हैं। नेवी में कोई दुर्घटनाएं हो रही थी, उसकी मॉरल जिम्मेदारी वहाँ के नेवी चीफ ने दी, इसकी जिम्मेदारी, नैतिक जिम्मेदारी कौन लेगा? देखिए, ये आवश्यक है आपको जानना कि ये जो शब्द आपने इस्तेमाल किए, घोटाला, स्कैंडल, आज HAL के विषय में एक प्रश्न उठा है, क्योंकि किसी इंटरनल ऑडिटर ने ये प्रश्न उठाया। वो इंटरनल ऑडिटर की रिपोर्ट ऊपर गई और कांग्रेस की UPA ने, और पार्टियां ऐसा नहीं करती हैं, उस ऑडिटर की रिपोर्ट के आधार पर एक इंक्वायरी मंत्री के स्तर पर इंक्वायरी ऑर्डर की है। तो मैं समझता हूँ कि हमारा इसमें पुराना जो सिद्धांत है उस पर कांग्रेस हमेशा से बरकरार है
कि जहाँ पर भी प्राथमिक दृष्टि से तथ्य आते हैं जो भ्रष्टाचार दिखाते हैं, हम उसमें पूरी तरह से तहकीकात करते हैं। इससे ज़्यादा इसमें हर प्रकार के शब्द इस्तेमाल करना जैसे कोई सिद्ध हो गया है, ये गलत होगा। बिकॉज इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू क्लैरिफाई, द कांग्रेस हैज़ बीन अनकॉम्प्रोमाइजिंग ऑन एलिगेशंस ऑफ करप्शन। ए ऑडिट रिपोर्ट इंटरनली ऑफ HAL हैज़ सिंपली लेड टू अ फाइल नोटिंग in turn of which the honorable minister has already ordered an inquiry. I think this shows the commitment of the UPA Congress that whenever there is any prima facie allegation of wrongdoing, it is to be inquired into. But equally, we must not go overboard and start using scandal, ghotala, and as if some conclusion is reached or as if something has been proved. All that has been there are some notings regarding an audit report which has gone up. इधर पहले पहले इधर पहले से इधर ऑफ द होल स्कैम टुडे द बीजेपी मेड एलिगेशन दैट एट लंदन सुधीर कुमार एंड बानू हैज बीन अरेस्टेड बाय द सीरियस फ्रॉड एंड यू आर सेइंग बिकॉज़ ऑफ द ऑडिटर्स रिमार्क्स यू आर टेकिंग एक्शन बिकॉज़ नो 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 वन मिनट यू आर गेटिंग मिक्स्ड अप द यस देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ प्रूविंग और assuming anything in advance. All I am saying is for HAL there is a particular audit report on the basis of which the minister ordered an inquiry. As far as the London proceedings are concerned, unless the serious frauds office there, which has already apparently had most of the principal accused on bail, unless they supply us requisite information in accordance with law, that is a separate issue altogether. And you can rest assured that if an internal audit report, the Minister of Defence has ordered an inquiry, certainly if credible material comes from UK, this will be further gone into in more detail. There is no doubt about that. मैं नहीं जानता कि आप कौन से विश्वसनीय सूत्रों के आधार पर ये कह रहे हैं। हमारे पास ऐसी कोई सूचना नहीं आई है। मैं सिर्फ ये आपको बता रहा हूँ कि आंध्र प्रदेश में पूरा देश जानता है कि तेलंगाना के विषय में और सीमांध्रा में संतुलन रखने के विषय में कांग्रेस से ज़्यादा भरसक और सदैव प्रक्रिया अगर की है, कानूनी और एडमिनिस्ट्रेटिव और राजनीतिक, तो किसी पार्टी ने नहीं की है। उसके आधार पर जो सबसे प्रभावशाली व्यापक गठबंधन हो सकेगा उसकी तरफ हम अग्रसर हैं। अंतिम निर्णय अभी कुछ नहीं हुआ है, उस निर्णय के आने के लिए आप सब्र करें। किसी ने नहीं बोला ऑफिशियली। आई डोंट थिंक मिस्टर दिव्या सिंह सेड एनीथिंग ऑफ द सॉर्ट, बट यू आर सर्टेनली एंटाइल्ड टू आस्क हिम वेदर ही अनाउंस्ड अ मर्जर बिफोर अ मर्जर। प्लीज आस्क हिम, प्लीज आस्क हिम। आई डोंट थिंक सो। All I can say is that I can have it checked up. I don't know anything about this. I'm hearing it from you, but you've raised the question. We'll come back to you. मैं किसी की टिप्पणी पे टिप्पणी नहीं करने वाला हूँ। जी इधर मैं समझता हूँ कि किसी की टिप्पणी जिसके बारे में मुझे निजी ज्ञान नहीं उस पर टिप्पणी करना सही नहीं होगा, लेकिन जो पार्टी 125 वर्ष तक अल्पसंख्यकों का इतना समर्थन पा चुकी है उसके बारे में ऐसा कोई बेहुदा अगर आरोप है, अगर है, तो मैं समझता हूँ मिथ्या प्रचार है, पूरी तरह से खंडन होना चाहिए इसका। और लोग जानते हैं कि कितने व्यापक रूप से अल्पसंख्यक हमारे सिद्धांतों को, हमारी नीति को, हमारे उद्देश्यों का समर्थन करते हैं। No, this is not a new demand. It has been on record officially in the corridors of the relevant ministries for over a year now. It has been there for not only Bihar but for other states, and you know the names of the states.
It is not for me to comment on it because these are very, very strict technical criteria by the relevant ministries, especially the finance ministry. And I have no doubt that in accordance with established criteria, which are planning commission and finance ministry criteria, which cannot be subverted for state A or state B, a proper reasoned decision will be taken. The party has nothing more or less to say on this. Of course, all reports, all documents, all analyses are all valuable inputs in the final decision-making process. The decision is taken by the finance minister and the cabinet of India. These are not conclusive, they are recommendatory. There are all kinds of reports. There are other reports which call A for criteria change, B for not being given this status under the existing criteria, and C for even more criteria than the ones which have been recommended. So this is not a matter for a party to comment upon. It's a technical matter which has to be decided in accordance with law as per the ministries. मैंने कई बार एक बार नहीं पार्टी की लाइन को बड़ा स्पष्ट कर दिया है बड़ा स्पष्ट कर दिया है पार्टी की लाइन को ये मामले तकनीकी होते हैं ये मामले उस मंत्रालय के अंतर्गत जो गाइडलाइंस बनी हैं इस विषयों पे उसके अधीन होते हैं एक कोई भी सुझाव कंक्लूसिव नहीं होता मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि पार्टी पूरी तरह से इस बात का समर्थन करती है कि उन क्राइटेरिया के अनुसार जो सही रूप से लागू हो सकें वही चीज़ सिर्फ बिहार के लिए नहीं लेकिन हर प्रदेश के लिए जहाँ ऐसी मांग है किया जाएगा आई एम नॉट गोइंग टू ऐड और सबट्रैक्ट सर थैंक यू